यहाँ पे जो है ना कावा, ये आप चेक करें, क्या ज़बरदस्त है यार। कप आप देखें खाली। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों का भाई जो है वो पहुँच चुका है वादी लिपा में। गेस्ट हाउस के अंदर रूम मुझे मेरी एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा जो है खूबसूरत मिला। थोड़ा सा मैं आप लोगों को रूम का जो है वो टूर भी दे देता हूँ। उस तरफ देखें तो एक बड़ा सा हाल है, हाल नुमा ये रूम है जिसकी पार्टीशन की हुई है। ये पर्दे जो है ये लगाए हुए हैं और पर्दों के पीछे जो है सिंगल सिंगल 2 बेड पड़े हैं। मैंने जो स्टे किया है रात, इस तरफ वाले बेड के ऊपर मैं सोया हुआ था। ये वाला जो बेड है, एक टेबल ये सेंटर में, इसके ऊपर बैग वैग, सोफ़ा जो है वो भी है रूम के अंदर। इस तरफ जो है डबल बेड है और साथ जो है ये मिरर भी आपको जो है वो मिल जाता है। पूरा लकड़ी का ये जो है बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत तरीके से जो है ना ये बनाया गया है। ये देखें पूरी लकड़ी है और इसकी अगर छत भी मैं दिखाऊं आप लोगों को तो वो भी इतने बड़े बड़े जो है ना गार्डर लकड़ी के डाल के ऊपर भी लकड़ी की जो है वो छत डाली गई है। अभी मैं आप लोगों को जो है वो ख़तरनाक सीन दिखाता हूँ जिसकी वजह से मुझे जो है कमरे में आना पड़ा था। उनसे बाहर चलते हैं, बाहर से भी आप लोगों को जो है वो व्यू देता हूँ और जो सीन हुआ रात मेरे साथ, खेमा जो मैंने बाहर लगाया हुआ था, कैंप लगाया हुआ था, वो भी आप लोगों को जो है वो दिखाता हूँ। लाइटें जो है ना वो ऑफ़ कर देते हैं, मैंने सारी लाइटें जो है वो ऑन की हुई थी वीडियो बनाने के लिए, तो ये ऑफ़ कर देते हैं। रूम से बाहर अभी मैं आप लोगों को व्यू देता हूँ। बाहर आते ही भाईजान अखरोटों के जो है वो दरख्त ही दरख्त हैं। ये बहुत बड़ा दरख्त अखरोट का जो है। बाइक मैंने इसी के नीचे खड़ी की थी और रात बारिश थी, आप लोगों को बताया। तो बारिश से बचने के लिए मेरे पास पैराशूट वाला एक जो है टुकड़ा था, वो डाला। उसके ऊपर मैंने कागज़ वागज़ डाल के पत्थर रख दिए कि हवा से ये उड़े नहीं। इस तरफ पीछे जो है घर है, गांव है और इस तरफ मेन रोड जो है लिपा से ऊपर जो है चनिया की तरफ और नकोट गली जा रही है। ये गेस्ट हाउस है, बहुत प्यारी लोकेशन है इस गेस्ट हाउस की। वो बर्फ़ के इलाके में जो घर हैं वो इस तरह बनाए जाते हैं कि बर्फ़ ऊपर से जो है वो स्लाइड कर जाए। क्या खूबसूरत व्यू है भाई साहब। और इस तरफ ये ऊपर एक छोटी सी पहाड़ी है और ये सारे जो है घने सारे जो दरख्त आप लोगों को नज़र आ रहे हैं ये अखरोट के हैं और आज अखरोट भी जो है हम तोड़ेंगे, अखरोट खाएंगे। अब आप लोगों को मैं जो है वो ख़तरनाक सीन दिखाता हूँ जो रात मेरे साथ हुआ। वो वैसे ही है, अभी भी कैंप यहाँ पे लगाया हुआ है। इसको ऐसे ही मैं छोड़ के जो है होटल के अंदर चला गया था क्योंकि होटल भी साथ ही है और ये लोकेशन भी बहुत ज़बरदस्त थी। ये मैंने कैंप लगाया था और इस तरफ से मैंने ख्याल नहीं किया, ये पूरा पानी आ रहा था। इस तरफ से पूरा पानी जो है ना वो पानी आया तो आप ये देखें, ये पानी सारा जो है कैंप के ऊपर आके जो है वो भर गया है। ये अपने इस कैंप को यहाँ से जो है वो निकालेंगे और इसको निकाल के जो है वो इस जगह शिफ्ट करेंगे। वादी लिपा के अंदर सबसे जो खूबसूरत जगह है वो है नकोट गली। अभी मैं नकोट गली के अंदर जो है वो मौजूद हूँ। रोड गुज़र रहा है ऐसे, गली की तरह ही इसकी जो है ये लोकेशन है। इसमें मेरे राइट और लेफ़्ट दोनों तरफ बहुत ही खूबसूरत जो है वो व्यू है और उसका अंदाज़ा आप यहाँ से लगा सकते हैं कि अभी सुबह सुबह का टाइम है। यहाँ पे जितने लोग आए हुए थे ना वो सबसे पहले नकोट गली पहुँचे हुए हैं। ये बाइकें देखें, कितने सारे लोग यहाँ पे आए हुए हैं। बाइकों के ऊपर बाइकर्स बहुत आते हैं। वहाँ ऊपर जो है ना वो देखें फ़ोटो सेशन हो रहा है। वो थोड़ी ऊंची जगह है, टॉप है, वहाँ से और ज़्यादा जो है वो अच्छा व्यू मिल जाता है इर्द गिर्द का। खूबसूरती आप चेक करें गाइस, क्या खूबसूरत जो है पहाड़ों के अंदर जो है चारों तरफ से घिरी हुई ये जो है नकोट विलेज है। वो ऊपर बादल आए हुए हैं बिल्कुल पहाड़ों के नीचे। ओ यार ऐसा सीन हो गया है ना ज़बरदस्त, बर्फ़बारी हो गई है। वो जहाँ पे बादल है नीचे देखें, वो वहाँ पे जो है वो बर्फ़ पड़ी हुई है। तो कल बिल्कुल भी वहाँ पे बर्फ़ नहीं थी
पॉसिबल है कि अगर आज भी बारिश होती है, अगर रात में बारिश हुई तो इस जगह पे भी जो है अगर बर्फ़ आ जाए ना तो स्नोफॉल हम जो है वो इंजॉय करें, बहुत ही ज़्यादा जो है वो मज़ा आ जाएगा, क्योंकि टॉप के ऊपर जो है वो बर्फ़ आ गई है। ये पहाड़ी जो है ये वाली ये पाकिस्तान में है, और वो जो पहाड़ पीछे जिनके ऊपर बादल हैं नज़र आ रहे हैं आप लोगों को, वो इंडियन साइड जो है कश्मीर वो एरिया है। LOC इसके नीचे LOC है, वो ऊपर जो है वो सारी इंडियन साइड है जहाँ पे बर्फ़ जो है वो पड़ी है। तो ये साइड है पाकिस्तान में। यहाँ भी जो वो लास्ट वन जो है चोटी नज़र आ रही है बिल्कुल बादलों के नीचे, वो भी इंडियन साइड है, और ये पाकिस्तान साइड है अपनी जो है ना। और इस तरफ जो है 12 हज़ारी टॉप है आगे, वहाँ तक जो है काम चल रहा है, रोड वगैरह जो है वो बन रहा है, वहाँ तक जाना थोड़ा सा मुश्किल है, बट हम जो है वो कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह ताला आप लोगों को 12 हज़ारी टॉप जो है वो भी दिखाएंगे। ऊपर चल के भी मैं आप लोगों को जो है वो दिखाता हूँ। इसका नाम है शमसा बरी व्यू पॉइंट। ये देखें पहाड़ जो है ना, वो नीचे है गली, गली के साथ ऊपर चढ़ के आप आएँ, ट्रैक बना हुआ है, तो यहाँ से और ज़्यादा जो है खूबसूरत व्यू मिलता है नकोट का। यहाँ पे देखें अभी मैं हाइट पे आ गया हूँ, तो ये खेत चेक करें, फसलें जो है वो अभी कट गई हैं सारी, लोग क्योंकि सर्दी का सीज़न आ रहा है तो डैम्पिंग के अंदर लगे हुए हैं। ये रोड साइड यहाँ पे भी गेस्ट हाउस हैं, ये नीचे पीछे इस तरफ जो है गांव, और गांव में भाई अखरोट के दरख्त जो है ना वो बहुत ज़्यादा हैं। इस एरिया में फ्रूटिंग में सबसे ज़्यादा जो है वो अखरोट है। अब नीचे चलते हैं अपने रूम की तरफ। मैं सुबह सुबह उठ के जो है आ गया हूँ, ये जो है खूबसूरत से नज़ारे जो है वो आप लोगों को दिखाने। नाश्ता तक कभी मैंने जो है वो नहीं किया हुआ, पहले चलते हैं, चल के करते हैं नाश्ता जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने कर लिया है। और इसके बाद जो है आ गया है कावा आप देखें यार क्या ज़बरदस्त किस्म का है। ये कश्मीरी कावा है, और इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो मिलाई जाती हैं, बहुत सारी चीज़ों से ये जो है कावा बनता है, बहुत ही ज़बरदस्त है। अब जो है ना आप लोगों से मिलता हूँ कावा पीने के बाद। यादगार शहदा, यहाँ पे फ्लैग जो है वो बने हुए हैं, वादी लिपा के शहदा के नाम जिन्होंने अपनी जान मादरे वतन के लिए कुर्बान की। तो ये सीरियल से जो है शहदा के नाम भी हैं। तो छोटी सी ये जो है ना जगह है, यहाँ पे कुछ तस्वीरें जो है शहदा की वो भी लगी हुई हैं, फ्लैग बना हुआ है पाकिस्तान का, और साथ आज़ाद कश्मीर का, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का। तो इस तरफ जो है बाबा कौम ने जो फरमाया था, कश्मीर पाकिस्तान की शारा के, और बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी शहीद, कौन नहीं जानता, आप लोगों को पता है, अक़वाम मुत्तहदा तक जो है गूंज पड़ी थी जब इनकी शहादत हुई। और यहाँ पे बाबा कौम सैयद अली गिलानी साहब, उनकी पिक्चर लगी हुई है। ये लोग जो है डैम्पिंग के लिए जो घास वगैरह ला रहे हैं या मकई ला रहे हैं, कोई भी चीज़ें हैं, तो इस तरह से जीपें भर के जो है ना, यहाँ पे बस जीप ही ट्रेंड है भाई, और जीपें ही यहाँ पे जो है ना वो चलती हैं। अभी ये पत्थर जो है ना भाई साहब ये हटाते हैं, अपने कैंप को जो है ना वो यहाँ से हटा के एक जगह शिफ्ट करेंगे, और जो पानी है इसको भी निकालेंगे। बहुत तेज़ हवा थी, इसकी वजह से रात जो है वो पत्थर लगाया था।
ये सारी चीज़ें रात जो है ना गीली होगी। जो हमारा स्लीपिंग बैग, पूरा पानी जो है यहाँ से निकल रहा है। इसको धूप पे डालेंगे, इसको करेंगे खुशक और फिर दोबारा इसको जहाँ इंस्टॉल करना होगा वो करेंगे। अब ये तरपाल और स्लीपिंग बैग भी डालते हैं। आज बारिश हो तो इधर गर्मी नहीं।
यहाँ पे ना ब्रेकें फेल हो जाए ना, कंट्रोल रखना पड़ता है, फिर लोग नीचे नालों में भी जाते हैं, पानी में भी जाते हैं। ये हाल हो गया था बारिश की वजह से। अब टेंट वेंट हमने डाल दिया है, धूप कड़ाके वाली निकली हुई है, ये आधे घंटे के अंदर खुशक हो जाएगा। रात बारिश ने इतनी तबाही मचा दी थी ना भाई, सारी चीज़ें जो है वो गीली होंगी। और पानी इतना ज़्यादा था कि जो जाली वेंटिलेशन के लिए होती है खेमे के अंदर, वहाँ तक ऊपर मतलब पानी जमा हो गया था और जाली से पानी गया। ये मेरा ट्रैक सूट है उसके लिए, बर्फ़ के लिए, तो इसको भी डाल दिया, ये भी गीला हो गया था। व्यूअर्स, तो रात मेरे साथ जो सीन हुआ वो मैंने आप लोगों को जो है वो बता दिया। कैंपिंग का मेरा पूरा जो है वो माहौल ख़राब हो गया था बारिश की वजह से। उसके बाद मैं जो है ये गेस्ट हाउस के जो है वो अंदर आ गया था। ये है कशान गेस्ट हाउस, ये एस काम के, यहाँ पे नंबर वगैरह भी दिए हुए हैं, रिसेप्शन वगैरह वो सामने है। और इस तरफ जो है अंदर गैलरी, और गैलरी के दोनों तरफ जो है वो रूम है। ये गैलरी है, गैलरी के लेफ़्ट और राइट दोनों तरफ जो है रूम है। और टोटल जो है ये लकड़ी से जो है गेस्ट हाउस बना हुआ है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारी जो है वो लोकेशन है। ये विंडो एक ओपन है, तो विंडो के अंदर से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये जहाँ पे रात में ठहरा हुआ था, ये डबल बेड और इसके सामने वो पर्दे वगैरह लगे हुए हैं। और ये सारी चीज़ें थी जो हुई वो आप लोगों के साथ मैंने जो है वो शेयर करती हैं। इस ब्लॉग को यहाँ पे जो है वो एंड करते हैं, ख़त्म करते हैं, क्योंकि इससे आगे और बहुत सारी ज़बरदस्त लोकेशन है जिनके ऊपर जो है वो जाना है। ये सिर्फ़ और सिर्फ जो चीज़ें मेरे साथ रात के अंदर जो है वो हुई और सुबह सुबह के व्यूज़ जो है वो मैंने आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दिए हैं। इस ब्लॉग को यहाँ पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपने भाई को दुआ में याद रखें। बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफ़िज़।